ये पौधा आप रोज देखते हैं, लेकिन इसके फायदे शायद नहीं जानते। अक्सर लोग इसे एक साधारण झाड़ी समझकर नजरअंदाज कर देते हैं। इसे लैंटाना कहा जाता है, जो एक 12 मासी झाड़ीदार पौधा है और इसमें रंग बिरंगे फूल आते हैं। इसके पत्ते और टहनियों का उपयोग पारंपरिक चिकित्सा में घाव भरने, सूजन कम करने, जुकाम, खांसी, गठिया और त्वचा संबंधी समस्याओं में किया जाता है। इसी वजह से चीन में लोग इसे काटकर घर लाते हैं और जरूरत पड़ने पर इसका उपयोग करते हैं।